तो गाइस हम लोग चिंगरा पखर पहुंच गए हैं। ये गरियाबंद जिला में पड़ता है और बहुत ही अच्छा और पत्थरों से चलना पड़ रहा है। अगर कहीं पैर फिसला तो फिर गए काम से, सर तो फटेगा ही फटेगा, दांत भी टूट जाएगा। सो गाइस तो फिर पूरा नज़ारा आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। ये मेरा 4th व्लॉग है, तो चलिए गाइस जल्दी जल्दी। तो बहुत अच्छा लग रहा है माहौल। तो पहुंचने वाले हैं, पास ही में है वाटरफॉल के। और ये मेरे साथ मेरे दोस्त लोग और व्लॉग 4th का जगह। अरे बहुत ही बेहतरीन लुक, कैसा लग रहा है। पानी कम है लगता है। हुआ है सभी को चढ़ने के लिए, जो एक बहुत अच्छा काम का है। सो ये देखिए यहाँ से नज़ारा चिंगरा पखर गरियाबंद जिला का एक वाटरफॉल है, जो दर्शनी का स्थल है। और सांस फूल गए चढ़ते चढ़ते, बहुत थक भी लग रहा है और भूख भी लग रहा है। सो आप लोगों को नीचे से ऊपर से दिखाऊंगा पूरा नज़ारा कि किस तरफ से होने वाला है। सो मैं अपने दोस्त के साथ बढ़ रहा हूँ अपने सफ़र में। तो यार हाय थक गया बहुत। जैसे कि
हम बहुत रिस्क लेकर ये वीडियो बना रहे हैं और डर भी लग रहा है बहुत ज़्यादा। तो यहाँ से वाटरफॉल कुछ इस तरह का दिखता है जैसे कि मैं बता रहा हूँ। और ये खाई है भाई, यहाँ से गिरेगा ना तो फिर पक्का मौत है ना भाई। तो वीडियो कैसा लगा होगा, वीडियो अच्छा लगा होगा तो यार वीडियो को प्लीज सब्सक्राइब कर देना, दैन वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर भी कर देना, ताकि छत्तीसगढ़ का ये पर्यटन स्थल एक नामी हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैं हूं मनोज साहू, तब तक के लिए टेक केयर, वंदे मातरम, बाय।